हेलो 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 दोस्तों, सभी लोगों को वेरी गुड आफ्टरनून। आज हम लोग यहाँ पे आए हैं भाखड़ा नंगल डैम घूमने और हम बोटिंग कर रहे हैं और हमने पूरी बोट बुक कर ली है। आप देख सकते हैं, मैं हूँ, पापा हैं और भैया हैं बोट वाले। हमने पूरी बोट बुक कर ली है और हम भाखड़ा नंगल डैम में बोटिंग कर रहे हैं, घूम रहे हैं। दूर दूर तक सिर्फ पानी ही पानी, टापू ही टापू, कुछ नज़र नहीं आएगा आपको दूर दूर तक। इतना प्यारा, इतना सुंदर ऐसा देश है हमारा और आप देख सकते हो। बस ये कपड़ा फटा हुआ थोड़ा बुरा लग रहा है, बाकी सब ठीक है नाव में। और ये जो डैम है ये एक लेक है और यहाँ पे बहुत ख़तरनाक जानवर भी हैं इसमें। जानवर मतलब क्रोकोडाइल, मछलियाँ, ऐसे। हाथ डालना मना है इस पानी में। पता लगा हाथ तो डाला लेकिन कुछ आया ही नहीं वापस, हाथ ही चला गया, इसलिए रिस्क है थोड़ा सा। और हमने पूरी बुक की है बोट और हम यहाँ खड़े हैं बोट के एज पे, टाइटैनिक की तरह ऐसे हाथ फैला के। और इंजन का शोर आ रहा है। इस बोट में 50 लोग बैठ सकते हैं वैसे तो, लेकिन अभी हम 2 ही लोग हैं, मैं और पापा। नहीं तो वैसे 50 लोग आराम से बैठने की व्यवस्था बन जाती है इस बोट में। और दूर दूर तक पहाड़ियाँ ही पहाड़ियाँ आप लोग देख सकते हैं और प्यारी सी झील, सुंदर सी, अच्छा ठंडा मौसम है, धूप खिली हुई है। शाम के टाइम पे बोटिंग नहीं होती है, ख़तरनाक जानवर दिखते हैं। ये शायद पानी में मुझे तैरता हुआ कुछ दिख रहा है, मगरमच्छ जैसा, शायद कुछ हो सकता है। और बड़ा ही सुंदर, अद्भुत, मनमोहक दृश्य आप लोग भी देखिए, लुत्फ़ उठाइए। हम लोग भी देख रहे हैं, घूम रहे हैं। 1 घंटे के लिए हमने बुक करी है ये बोट। 1 घंटे तक हम ऐसे ही गोल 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 घूमते रहेंगे। और एक आइलैंड है छोटा सा, वहाँ पे भी जाएंगे, अभी दिखाएंगे आपको आइलैंड में जाके। और अभी ये पानी है, ये हम हैं, घूम रहे हैं सारे में, इतना सुंदर है। ये हमारी बोट, ये हमारे पापा खड़े आराम से टहल रहे हैं, बोट वाले भैया सारे लोग खड़े हैं। और हम देखो बीच में आ गए हैं धीरे धीरे और आगे बढ़ते जा रहे हैं। बहुत ही बड़ी ये वो है, भाखड़ा नंगल डैम है, जो रोका हुआ पानी है ना वो है ये डैम, वो वहाँ पे है। अभी हम वहाँ भी जाएंगे, पूरे इसका चक्कर लगाएंगे 1 घंटे में आराम से। और टापू आप देख सकते हैं, हम लोग टापू की तरफ बढ़ रहे हैं अभी, जो टापू बने हुए हैं वहाँ पे बढ़ रहे हैं।